गुड इवनिंग सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। शाम का टाइम है तो सेक इन्ना ज़्यादा है ना कि ऐ लगता जिवें तंदूर च बैठे होइए। तो ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਆ ਬਾਜ਼ਾਰ थोड़ी जी शॉपिंग करनी ਸੀਗੀ ਤੇ देखो कि 4:30 का टाइम हो गया तो गर्मी इन्नी ज़्यादा कि स्किन ਨੂੰ फील ਹੁੰਦਾ सेक ਜਿਹੜਾ। तो सब तो पहला ਆਪਾਂ जाना है अज जीप ਤੇ जीप ਆਪਾਂ ਕੱਢੀ ਹੋਈ है बाहर। ਇਹਨੂੰ थोड़ा ਬਹੁਤਾ साफ सफाई करते हैं तो स्टार्ट करते उस तो बाद चलते हैं। घट्टा मिट्टी जरा ये बह ही जाता है तो हर रोज़ धोती भी जाती नहीं गी ये। सो ड्राई क्लीन कर लें जिन्होंने कहते हैं कि ड्राई क्लीन आप जस्ट ड्राई क्लीन ही करना है क्योंकि यदा तो रोज़ का ही ये हाल है। रोज़ रोज़ धो के फिर ये खराब हो जाए। सुक्का कपड़ा ये नाल जड़ा ज़्यादा घट्टा मिट्टी जू साफ करके उपरों फिर गिला करके कपड़ा एक बारी मार देंगे फिर जीप जी अपनी पूरी लिश्क जाएगी। क्योंकि जो बाहर कढ़िए तो फिर लिश्का मारती हो स्वाद आता फिर वेखे भी तो कोई अगला तो उस तो बाद ये चमकदी हो। पिछलियां सीटां आपां कड्ढियां होईयां क्योंकि मडिंग वगैरह करनी होंदी है तो मिट्टी घट्टा जिहड़ा वो विच फस जांदा फिर जंगाल लगण दा ज़्यादा जिहड़ी आ चांस हुंदे। चलो हम आप कपड़ा एक बारी गिला करके वॉश करके इन्हू गिला करके उस तो बाद इतने मारते हैं फिर गिला करके लेके आऊँगी। हम देखियो ये शाइनिंग करती पिछे जो शोर आ रहा उन्होंने प्लीज़ थोड़ा इग्नोर करना क्योंकि अपने को माइक है नहीं गा तो माइक करके कैमरा जो दूर दूर की आवाज़ खिंचता। चलो जी हो गई है साफ जितने अपना बैठना वो भी सीट साफ कर ली। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ स्टार्ट करते हैं 5-10 मिनट जो एकदम स्टार्ट करके इंजन गर्म करते हैं उस तो बाद चलेंगे नाले पानी वगैरह का चेक कर लेंगे पहले उस तो बाद ही स्टार्ट करेंगे। गर्मी जी है बहुत ज़्यादा है सो आई थिंक अजे थोड़ा जिहा घट है बट कोई नहीं हजे जरूरत नहीं है इनू पानी की। हाँ देखो बिच तुहानूं दिख रहा होएगा थोड़ा जिहा घट है।
ਗੱਡੀ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲਈਏ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਨ। ਵਿੱਚੋਂ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਮਿੱਟੀ ਹੈ, ਚਲੋ ਇੰਨੀ ਤਾਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਜੀਪਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੀਪਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆ ਗੱਡਾ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕਲੀਨ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਇਹਨੂੰ। ਤੇ ਬਟ ਜਾਣ ਆਉਣ ਜੋਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਮੂੰਹ ਮੱਥੇ ਲੱਗਣ ਜੋਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ ਇੰਜਨ ਥੋੜਾ ਜਦੋਂ ਗਰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਨਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੋਰ ਥੋੜਾ ਡਾਊਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਹਾਈ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 40 ਦੇ ਨੀਅਰ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ। Now our jeep is ready to go, but now the temperature is very high because it's near about the 4:30 and the temperature is near about 39 up to 40, and I want to wait for some time so that after half an hour, maybe up to 5:30, and temperature may be little bit down up to 35, then I will go for the shopping, because now the day is long due to the summers, and darkness will come at near about the 8 or 8:30, so we have a time. And now I decided to wait for half an hour or more than that. And I want to talk with you that so many subscribers, my followers is from other country who don't, maybe I think so, that they don't understand the Punjabi or the Hindi. So I just want to convey my message in English that if you like my videos, please subscribe my channel, because I checked the data yesterday and I checked that there are 85% to that viewers which are not yet subscribed my channel, and only 15% viewers are that much who subscribe my channel, and that 15% is very thankful from me. And please, 85% who watch my videos, please subscribe my channel, like and share the videos as much as you can, and in future we make much better content on this channel. Thank you so much. See you next video. Bye bye.